नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल ईश्वर ब्लॉग्स चैनल पे। फ्रेंड, इस वीडियो में आज हम दिखाने वाले हैं हमारे पास जो पहले जो सिस्टम था उसमें जो है 8 GB का रैम ऑलरेडी लगा हुआ था। बट आज की इस वीडियो में जो है अपना सिस्टम का रैम अपडेट करके दिखाएंगे। तो चलिए सिस्टम के पास, जो कि जैसे कि आपको पता ही होगा, जैसे कि वॉच टाइम का काम चलता है, तो अभी हम क्या कर रहे हैं, अपना सिस्टम के पास चलते हैं और दिखाते हैं कि अब रैम अपडेट करके। तो अभी अपने पास यहाँ पे जो 4 सिस्टम देख पा रहे हैं, यहाँ पे वॉच टाइम देने का लोगों का काम होता है। तो अभी क्या कर रहे हैं, इस अभी काम इसको रोके हुए हैं। बट एक रैम बढ़ाना है, पहले से जो 8 GB इसमें लगा हुआ था, बट 8 GB सोच रहे हैं कि और इसमें अपडेट कर देते हैं। तो अभी पीछे वाला सिस्टम को अपडेट करना है। यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं, इसका सारा कनेक्शन अभी हम जो है खोल ले रहे हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, इसका लाइन का जो केबल है इसको यहाँ पे निकाल के रखते हैं। तो लाइन केबल अलग रख दिए। उसके बाद यहाँ पे नेट वाला केबल को निकाल दे रहे हैं, निकाल दिए। उसके बाद जो है कीबोर्ड माउस का जो है यहाँ रख दिए। उसके बाद यहाँ पे जो मॉनिटर का केबल है उसको यहाँ पे खोल ले रहे हैं। चलिए, सारा केबल खुल चुका है इसका। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इस सिस्टम को जो है निकाल ले रहे हैं और सीधा ही उठा लेते हैं ऊपर, और इसको हम लेके चलते हैं बाहर और इसको ओपन कर लेते हैं। तो जैसे कि देख पा रहे हैं, इस पर तो काफ़ी गंदा बैठा हुआ है। तो इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका गंदा झाड़ देंगे अच्छी तरीके से। और गंदा झाड़ दिए हैं। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, इसका जो है स्क्रू खोल देंगे। ये वाला स्क्रू लगा हुआ है, इसको खोलते हैं। चलिए अपना पेचकस, चलिए स्क्रू खुल चुका है और इसको नीचे खींचेंगे। और इसके अंदर तो देखिए कितना सारा डस्ट जमा हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जैसे कि देख पा रहे हैं इसमें कितना डस्ट है। सबसे पहले क्या करें, इसका सारा डस्ट उड़ाएंगे। अपने पास ब्लोवर मशीन है, इसको थोड़ा सा लाइन देते हैं पहले यहाँ पे, लाइन काट के। इसका स्विच ख़राब है हाथ वाला, इसको लेके चलते हैं बाहर। करने के लिए अंकल एक मिनट, हाँ टिपिए, हाँ देखिए इसके अंदर कितना धूल है। देखिए कितना धूल निकला इसमें से। हाई क्या मालिक, तो इसका जो एक क्लीन अप हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसको रखते हैं साइड में। अब इसमें जो है रैम को लगाएंगे। तो चलिए रैम पहले देख लीजिए, कोई केबल वेबल तो हिला नहीं, तो सारा केबल ठीक है इसका। अब रैम देख लेते हैं कहाँ है। चलिए ये रहा अपना रैम। अब इसको रैम, एक रैम तो इसमें लगा हुआ है 8 GB का। उसके बाद भी जो ये इसमें जो है, जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे 8 GB का रैम अब इसमें लगाएंगे। तो चलिए इसको कर लेते हैं ओपन। तो जैसे कि देख पा रहे हैं रैम निकाल लिए हैं इसमें से। अब क्या करेंगे, इसका जो है घाट बना हुआ है, इस घाट के पे आपको एडजस्ट करना होगा। चलिए इस प्रकार से जो है अभी हम इसको रैम को लगा दे रहे हैं। तो रैम इसका जो है लगा दिए हैं। उसके बाद बाकी तार सब सही है। उसके बाद क्या करते हैं, इसको जो है बाबू पैक कर दे रहे हैं। फोटोकॉपी निकाल दीजिएगा। नहीं 4 को निकाल दीजिएगा। इसको जो है यहाँ पे लगा दिए। लगाने का बाद जो है इसका जो स्क्रू पहले कस दे रहे हैं।
तो फ्रेंड इसका जो स्क्रू कसा चुका है, उसके बाद क्या कर चलते इसको अंदर फिटिंग कर देते हैं अब हम। तो फ्रेंड सबसे पहले क्या करेंगे, हम इसको जो जहाँ से निकाले थे उस जगह पर एडजस्ट करेंगे। उससे पहले जो तार है यहाँ पे, उस सारा तार को पहले जगह बना ले रहे हैं। तो फाइनली इसको जो जगह पे रख दिया, उसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले जो डिस्प्ले का जैक है निकल, उसके बाद जो है डिस्प्ले लगा दिए। लगाने के बाद जो है क्या करेंगे, इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे जो है माउस का वायर लगा दे रहे हैं। और लगाने के बाद यहाँ पे लाइन का केबल है, उसको लगा दे रहे हैं, नेट वाला। उसके बाद जो है इसका जो है पावर सप्लाई दे रहे हैं। तो चलिए फिर आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं हम फिर किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।